ये है विंग्स USB ग्राइंड 105 प्रीमियम गेमिंग कीबोर्ड रिव्यू। ये एक शॉर्ट रिव्यू होने वाला है। अगर आपको फुल रिव्यू देखना है तो यूट्यूब पर सर्च करो अर्शवुड विंग्स, अर्शवुड विंग्स। बॉक्स के अंदर आपको मिलता है कीबोर्ड। ये है वो कीबोर्ड, अच्छे से रैप किया गया है। और इसमें आपको मिल जाता है मेटल केसिंग, 19 एंटी घोस्टिंग कीज और साथ ही लेटर इल्यूमिनेशन कीबोर्ड भी मिल जाता है। इसका जो केबल है वो ब्रेडेड है, जो कि बहुत अच्छी बात है, तो ब्रेकेज की टेंशन की कोई बात नहीं है। अब मैं इसको फटाफट से कनेक्ट करके दिखाता हूँ आपको कि ये कैसा इल्यूमिनेट होता है। लैपटॉप, पीसी, नोटबुक, कहीं पे भी लगा लो आप इसे, ये देखिए, ठीक है, बहुत अच्छा कलर इफेक्ट आता है इसका। और ये लाइट चेंजेबल है और इसमें ब्रीदिंग इफेक्ट भी मिल जाता है। टोटल 104 कीज मिल जाते हैं आपको। फुल रिव्यू देखना है तो सर्च करो अर्शवुड विंग्स, अर्शवुड विंग्स ऑन यूट्यूब।